वैसे तो मैं ऋषिकेश कई बार जा चुका हूँ, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि ऋषिकेश में एक सीक्रेट वाटरफॉल नाम की जगह है जो लक्ष्मण झूला से सिर्फ 4 किलोमीटर दूर है। तो एक दिन जल्दी सुबह नाश्ता करने के बाद मैं निकल जाता हूँ सीक्रेट वाटरफॉल की खोज में। और जैसा इसका नाम है वैसा इसका रास्ता भी है, बिल्कुल सुनसान। लेकिन अपने डर को साइड में रख के मैं आगे बढ़ता हूँ और मुझे मिलता है पहला वाटरफॉल, फिर दूसरा वाटरफॉल और भाई साहब फिर तीसरा वाटरफॉल। एक वाटरफॉल की खोज में मुझे मिल जाते हैं तीन वाटरफॉल, जिनका पानी इतना ज़्यादा क्लियर होता है कि उसे देख के मेरे मुंह से निकलते हैं सिर्फ ये 2 शब्द, वाओ एंड मस्त। लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज वंडरलस्ट।